औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूं मकसूद और आप सुन रहे हैं MA टेक्नोलॉजी वॉइस। जैसा कि आप जानते हैं कि मौसम की तब्दीली जब होती है गर्मियों की से सर्दियों की तरफ, तो हमारे साथ बहुत सारी बीमारियां जैसे कि नज़ले, खांसी और ज़ुकाम हमें घेर लेता है। आज मैं आपके लिए हाज़िर हुआ हूँ एक होम रेमेडी लेकर, जिसके इस्तेमाल से ना कि हम इन बीमारियों से बच सकते हैं बल्कि फ़ायदा हासिल कर सकते हैं। और ये एक ऐसी चीज़ें हैं जो कि हमारे किचन में हर वक्त अवेलेबल होती है। आइए इसको बनाने का तरीका सीखते हैं ताकि इनसे बचा जा सके। काली मिर्च 10 से 12 पीसेस, लौंग 5 से 6 पीसेस, दालचीनी दो दो टुकड़े, अदरक 1 इंच का टुकड़ा 4 पीसेस और लेमन जूस। इन तमाम को एक पैन में 2 कप पानी में ऐड करें और इतना पकाएं कि ये 2 कप पानी 1 कप रह जाए। जब ये अच्छी तरह से पक जाए तो आपका कहवा तैयार है। आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं अपने ख़ुद के लिए, अपनी फैमिली के लिए और अपने बच्चों के लिए। दिन में 2 बार इस्तेमाल करें, सुबह या शाम। इंशाअल्लाह आपको नज़ला, खांसी, बुखार जैसी बीमारी से छुटकारा मिल जाएगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो इसको लाइक ज़रूर करें। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह।